वेलकम टू रेक्स इंस्टीट्यूट भोपाल। आइए हम देखते हैं ये पत्ता जो होता है ये किस तरह से निकलता है शोल्डर से। वो आप प्रॉपर तरीके से देख लीजिए किस तरह से होता है। तो ये हमारे स्टूडेंट हैं और ये पूरा आपको करके दिखा रहे हैं। चलो ये देखिए 1 सेकंड में निकल गया और इसको वापस लगाने जा रहे हैं। इसको पकड़ना है ऐसे। एक सेकंड का काम होता है फोल्डर ये पत्ता निकालना। अभी हम पिछले वीडियोस में देख रहे थे, कुछ हमारे स्टूडेंट्स दिक्कत कर रहे थे, लेकिन अब देखिए प्रॉपर तरीके से क्या हो रहा है। ये निकालना और लगाना हो जाता है। ये लग गया वापस। 1 सेकंड का काम होता है और 1 सेकंड में ये लग जाता है। ठीक है, अगला 1-2 और बता दो। पकड़ना जरा इसको, ऐसे पकड़ना है ना, लाइव रखना। लगा ऐसे लगा। अंदर रखवा दे और मंगवा दे। दो तीन अच्छे से करके बता देना इनको। ये एकदम परफेक्ट तरीका। 1 मिनट में मतलब 10 सेकंड के अंदर निकलेगी और 10 सेकंड के अंदर वापस लग जाएगी। ये हमारा था पत्ता। अच्छे से दिखाना, वो कर रहा है तो हिला उसको, हिला दो उसको, हिला के दिखा दो कि अब टाइट नहीं है। दो कैमरा एंगल करो। इस तरह से आपको निकालना लगाना आना चाहिए। शोल्डर गर्म करिए, शोल्डर के ऊपर रखिए सीधा और ये इस तरह से निकल जाएगा। ठीक है, एक आध और देख लीजिए, फिर आप इसको अगला वो फायर टेप का यूज और बता दीजिएगा अगले वीडियो में। इसमें फायर टेप ये लगा दिया इसमें, इसको लगा, उसको निकालो पूरा, वापस निकालो उसको और आप पूरा तरीके से उसको बताइए। ये होता है फायर टेप। दिखाना फायर टेप का पूरा पैकेट दिखाओ। फायर टेप का पूरा इंट्रो दे दो। होता है ये फायर टेप होता है और इससे सारा काम हम आसानी से कर सकते हैं। ये फायर टेप इसलिए होता है कि अपन जैसे कोई आईसी निकाल रहे हैं या कोई कंपोनेंट निकालते हैं तो आसपास के जो भी अपने कंपोनेंट लगे हुए हैं वो उड़े नहीं। क्योंकि हम कभी क्या करते हैं, निकालते बगल के जो कंपोनेंट होते हैं वो निकल जाते हैं। तो इसलिए अपन इसके चारों साइड लगाने के बाद में जो भी हम मटेरियल निकाल रहे हैं वो आसानी से निकल सके। करके एक बार करके दिखा देना। आईसी भी निकाल लेना, मदरबोर्ड की भी आयो मायो सब। इसके बाद अभी जैसे ये टेप है, अगर मुझको ये निकालना है तो मैं ये आसपास के जो भी कंपोनेंट है यहाँ पे ये टेप लगा दूंगा। ये फायर टेप, इससे आपको क्या होगा, बाकी कंपोनेंट जलने से निकलने से बच जाएगा। अभी आपको निकाल के दिखाते हैं। अभी असेंबली गर्म करो। हो गए, डाउट चेक हो गए पूरे। अब चेक टाइम ढूंढो। पैसे लेना 100 आईसी गर्म कर, वो इसको चालू करना। बस अंदर कर दो, शो अंदर कर दो। बहुत बड़ा हुआ बना रखा है। शोल्डर से कनेक्टर नहीं निकलेगा, शोल्डर से कनेक्टर नहीं होगा। 1 सेकंड में हमारे सारे स्टूडेंटों को 1 सेकंड लगता है निकालने और लगाने में। देखिए फायर टेप का एक्चुअल यूज क्या है वो आपको यहाँ पर समझ में आ रहा होगा।
और कैसे यूज करना है वो यहाँ पर आप देख लीजिए। एक मिनट अंदर चारों बैच को थोड़ा सा आगे बढ़ा दो, ठीक है, ये निकलवा देना। फिर इसको बंद करके अगला वीडियो मदरबोर्ड की आईसी, चल इसी में करते जाएंगे। देखो ये मतलब उसी को थोड़ा ऊपर करो। हो गए। एक बीच में जो होम करके भी ऐसे चारों तरफ लगा सकते हैं नहीं? लगा सकते हैं। सही है। ये रखो। पेस्ट लगा ये निकल गया। तो बाकी के कंपोनेंट देखिए यहाँ से क्या है, प्रोटेक्टेड रहेंगे, इसलिए फायर टेप का यूज। इसके अलावा इसमें ही फायर टेप लगाएं जो प्लास्टिक चीजें, तो वो भी पिघलने से बच जाते हैं। तो ये था आपका निकालना लगाना। इसके अलावा मैं पत्ता निकालना भी आपको बता रहा हूँ। देना पत्ता देना वहां से। अरे दो ये और बताना, लगा रहे हो क्या उसको? हाँ लगा। इसके बाद ये बता देना, ठीक है। ये हमारे मोबाइल के बाद लैपटॉप सीख रहे हैं स्टूडेंट, तो इनको हम लैपटॉप में भी इसी लेवल पर सारा काम रेडी कर रहे हैं। अब ये देखिए, इसको बोलिए क्या कर रहे हैं आप, ये काम और बताइए। ये जो मोबाइल की एलसीडी होती है ये हम निकालेंगे और वापस से लगाएंगे। फायर टेप तो नहीं लगाना? नहीं, ये तो डायरेक्ट। ले मोबाइल ऑपरेट करना शुभम। ये देखो अच्छे से पहले उसको छोड़ दो सारे का। ये पत्ता आता है लगाना? देख तो लिया तेरी गाड़ी में कैसे निकाल के निकाल के ठीक है, क्लियर हो गया। अगर बीप दे रहा है तो फिर क्या है, शॉर्ट है। डायोड क्लियर, मतलब एक बार भी बीप दे दी तो खत्म। अब इसके ऊपर मतलब भाई खड़ा हो जाएगा, चालीस पौधा है ना, इसको रख दिया। ये हमारा पत्ता बाहर आ गया। अब इसको हम वापस से लगाएंगे। डायोड कर लो, फिर मदरबोर्ड डांस कर सकते हैं। लाइट दो यार, लाइट नहीं दिखती इसमें। आ रहा है कैमरे में, आ रहा है। एयर कम करूँ क्या? चलते ही रहेगा। इसका काम ही नहीं है सर, एयर पैक के लिए बंद कर, बंद कर। ये हमारे यहाँ स्टूडेंट्स कर लेते हैं, सर को छोड़िए। मतलब बहुत ही मामूली काम है ये, रिपेयरिंग जो होती है, ये हमारा पत्ता सोल्डरिंग डिसोल्डरिंग, complete। 1 मिनट में हमारे स्टूडेंट ने लगा लिया। तो इस तरह से आपको सारी चीजें हमारे यहाँ के छोटे बच्चे करा देंगे, बाकी तो छोड़ दीजिए। आगे चलते हैं। अब हम थोड़ा सा मदरबोर्ड की आईसीओ को निकालना लगाना और कर देते हैं, क्योंकि कुछ इंस्टीट्यूट वाले ऐसा बोलते हैं यहाँ प्रैक्टिकल ही नहीं होता। सर बुला लेते हैं कहाँ से और प्रैक्टिकल कराते हैं। देखिए हमारे यहाँ नॉर्मल जो स्टूडेंट्स है वो सारे प्रैक्टिकल्स कर लेते हैं। अब देखिए नॉर्मल आईसी मदरबोर्ड की सारी आईसी निकालना लगाने का काम, साउंड आईसी हो गई। लगता बिल्कुल ही नहीं हो जाता है। चलो चलो लाइव चलो। जब तक मैंने डायोड और अंदर वालों करा के आ रहा हूँ, करवाना है मैं आ रहा हूँ। हाँ, मेरे पास है वो एक नंबर। इसके साथ शूट सॉल्व कर
डायोड हो गए क्लियर? यार उससे सर वो बहुत इजी निकला है, बहुत इजी सर, मतलब इससे सरल तरीका है ही नहीं। पहले नॉर्मल वाली कराओ, फिर नॉर्मल से स्टार्ट करो, इसको निकालो रोम को। फिर आज वोल्टेज चेक करने का वीडियो भी डालना पूरा है ना, वो मदरबोर्ड की ट्रेसिंग करोगे ना जब आप। बेस्ट। अरे लाइव वीडियो में 2 मिनट सारे काम रोक दिया करो भाई, 2 मिनट लगता बस। सीधा कर मोबाइल से ही ऑपरेट कर कैमरा। ये हमारी रोम आईसी 8 पिन की, इस अगर 8 नंबर इसमें ग्राउंड मारती है तो मान के चलिएगा कि पीसीएच में दिक्कत है, पीसीएच के अंदर या एसओसी के अंदर जो नॉर्थ ब्रिज आईसी होती है उसमें दिक्कत आती है। तो ये बोर्ड ये यहाँ पर इसको निकालने का काम चल रहा है, 1 सेकंड का काम होता है आईसी निकालना लगाना। आप हमारी क्लास में 8 से 10 घंटे के लिए आते हैं, सारी चीजें हम पहले ही दिन सब कुछ करा देते हैं। सर्किट में टाइम लगता है, थ्योरी पढ़नी पड़ेगी, प्रैक्टिकल करना पड़ेगा। अगर कोई इंस्टीट्यूट बोल रहा हो सिर्फ प्रैक्टिकल करा के करा देगा, आप वहाँ जा सकते हैं, हमारे यहाँ आएंगे तो हम प्रॉपर तरीके से जो थ्योरी प्रैक्टिकल होती है वो सारा कराएंगे। क्योंकि हम 32-33 साल से पढ़ा रहा हूँ तो मुझे पता है, स्टूडेंट मुझे नहीं बताएगा कि उसे क्या पढ़ना है और मुझे क्या पढ़ाना है। जो रूल है नियम है उसी के हिसाब से हम पढ़ाएंगे और सारी चीजें क्लियर कराएंगे। प्रॉपर हमारे यहाँ टीचर्स होते हैं, सब डिप्लोमा डिग्री प्रॉपर ग्रेजुएट्स होते हैं, सब चीजें होती हैं, एक्सपीरियंस होते हैं, मार्केट में काम कर रहे होते हैं, मार्केट दुकानें चला रहे होते हैं, उस तरह के होते हैं। ऐसा नहीं कि कुछ भी बिठा लिया। ये लग गई, अब हम लगाएंगे यहाँ पर अगली आईसी। हो जाएगा उसको तो हो जाएगी, इसको करो। अभी देखिए थोड़ी सी बारीक आईसियाँ होती हैं, ये साउंड लाइन की आईसियाँ, इनको निकालना लगाना। अभी जरा मदरबोर्ड आया ना नया तो खराब आया, उसको टेस्ट करेंगे। रुक जाओ बस, लाइव वीडियो चला जाए, ज्यादा हिला मत। नहीं निकली क्या अभी तक? लगा दी, निकाल के लगा दीजिए। बहुत आसानी से हम सारी आईसीओ को निकालने लगाने का काम करते हैं। सारा काम होता है वीआरएम आईसी, ये देखिए इसमें वीआरएम सेक्शन है, वीआरएम आईसीओ को भी निकालना लगाना। जैसे अब इसमें कब वीआरएम को निकालना लगाना होता है, वीआरएम के पूरा पिन डिटेल समझाते हैं हम। अब वीआरएम आईसी मॉसफेट प्रॉपर काम कर रहे हैं, मॉसफेट पे 12 वोल्ट आ रहा है लेकिन 1.2 वोल्ट आउट नहीं कर रहा है सीपीयू के लिए। तो वीआरएम आईसीओ को निकालना लगाना इस तरह का काम होता है। एक बार ड्राई करना होता है, फिर इनको निकाल के लगा के देखा जाता है। रैम सेक्शन की जो रेगुलेटर है उसको भी निकालने लगाने का काम। इसके अलावा जो आपके ये जो आईसी है इसको भी बॉल रिवॉल्व करते हैं, तो इसके भी स्टेंसिल्स हम अलग से लाकर बीचे मशीन में सारा काम कराते हैं। एडवांस लेवल पे काम होता है, कार्ड लेवल पर करना है आपको, सिर्फ प्रैक्टिकल करना है, कहीं और चले जाइए, यहाँ पर थ्योरी प्रैक्टिकल सारी चीज होगी, सिस्टम के साथ काम होगा, आपके हिसाब से काम नहीं होगा। तो ये आपको इस तरह से सारी आईसी निकालने लगाने का काम होता है। तो ये थे वीडियोस। इसके अलावा आपको और भी सारे समय समय पर लाइव वीडियोस हम देते रहेंगे और अगला वीडियो हम मदरबोर्ड ट्रेसिंग पर देंगे। थैंक्स फॉर द वॉचिंग।